वीडियो है चैन सेट के ऊपर और बेसिकली चैन के ऊपर ही है। तो आज मैं बताना चाहूँगा, हमारे पास जैसे बाइक से हम लोग चलाते हैं तो कई बार हम रफ़ भी चलाते हैं, कई बार हम साफ़ सुथरे एरिया में भी चलाते हैं, कई बार हम डस्ट वाले एरिया में भी चलाते हैं। तो लेकिन होता क्या है, जब हम प्रॉपरली अपनी चैन को मेंटेन भी रखते हैं तो धीरे धीरे क्या होता है, उसकी जो चैन की जो लेंथ होती है धीरे धीरे एक्सटेंड होती जाती है। तो उससे क्या होता है, फिर हम जो बाइक के जो उसमें जो पॉइंट्स दिए होते हैं तो वहाँ से हम चैन की एडजस्टमेंट करते हैं। वो एक ऐसी पॉइंट पे आ जाता है जिसके बाद अपनी चैन को और ज़्यादा यानी एडजस्ट नहीं किया जा सकता। तो मैं आज बताऊंगा उसका सल्यूशन क्या है। उस पॉइंट के बाद क्या कंपनीज तो बोलती हैं आप न्यू चैन डलवाइए, ये डलवाइए, वो डलवाइए। तो मैं आज आपको बताऊंगा कि हम वही चैन को किस तरह से थोड़ा साइज़ में छोटा करके किस तरह से यूज़ कर सकते हैं। बट एक चीज़ ध्यान रखिएगा, ये मैं चीज़ बता रहा हूँ लेकिन ये वाली चीज़ कंपनी रेकमेंड नहीं करती है, पर मैं मेरा खुद का आजमाया हुआ है, हम लोग काफ़ी टाइम से यूज़ करते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। तो हमें नई नई चैन डलवाने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। तो मैं कहना चाहूँगा आप बिल्कुल श्योर होकर ये काम करवा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपनी वीडियो। तो थैंक्स। सबसे पहले तो आप अपने बुलेट की जो हाइट है उसको रेज़ कर लें, जहाँ पे भी अपना वर्क प्लेस पहले रेडी कर लें, जहाँ पे भी आपने काम शुरू करना है आप बुलेट की हाइट को एक एक इंची उठा लें। वो आपको वीडियो में मैं दिखा देता हूँ कि किस तरह से बाइक की जो हाइट है उसको उठाना है। और दूसरी चीज़, आप जहाँ पे भी काम करें उसमें क्या होता है, आप एरिया को एकदम नीट एंड क्लीन बना लीजिए। तो क्योंकि हमें चैन का काम करना है, टायर भी खुलेगा, टायर का बैरिंग भी होगा, अगर उसमें डस्ट वस्ट जाएगा तो उसकी भी लाइफ कम होगी। जितनी आपकी गाड़ी की लाइफ कम होगी उतना ज़्यादा आप आपको कहीं कहने का मतलब आप परेशान रहेंगे, कभी कुछ हो गया, कभी टायर में प्ले आ गई है, कभी कुछ हो गया है, तो ये चीज़ें होती हैं। और दूसरी चीज़ ये है कि अगर बैरिंग में प्ले भी आ जाती है कभी भी, तो अगर फ्रंट ब्रेक में आती है तो फ्रंट टायर में प्ले आती है, तो अगर आपके टायर में डिस्क ब्रेक्स लगी हैं तो वो डिस्क ब्रेक्स फिर टच होती रहते हैं। इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। अगर आपके फ्रंट और बैक व्हील में डिस्क ब्रेक है, अगर आपके बैरिंग में प्ले है, तो उसमें क्या होगा, आपकी जो डिस्क ब्रेक है वो ब्रेक शू के साथ टच होती रहेगी। ये चलो मैं किसी और वीडियो में कवर कर दूंगा, वीडियो का साइज़ बहुत लंबा हो जाएगा। चलो वीडियो शुरू करते हैं। प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल एंड लाइक एंड शेयर इफ़ यू लाइक माई वीडियोज़। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, बाइक के जैसे दोनों टायर देखो ज़मीन पे लग रहे हैं, बीच में सेंटर स्टैंड लगा हुआ है। सबसे पहले इसकी हाइट को रेज़ करेंगे। रेज़ करने का फ़ायदा क्या है, इससे पिछला टायर ऊपर उठ जाएगा। रेज़ करने के लिए हमने ये एक एक इंची का हाइट रेज़ करने के लिए ये लकड़ी के बना रखे हैं, क्योंकि हम लोग खोलते रहते हैं बाइक। तो ये दोनों अब हम लगाएंगे, तो उसके बाद इसके बाद हम दूसरा काम शुरू करेंगे। चलिए। मैं एक चीज़ बोलना चाहता हूँ, हम लोगों को सबसे ज़्यादा दिक्कत आ रही है अभी मैन पावर की शॉर्टेज की वजह से थोड़ा सा। तो दूसरी चीज़ ये है कि आपको टायर निकालने की ज़रूरत नहीं है इस काम के लिए। मैंने टायर इसलिए निकाला है क्योंकि हम लोगों ने इस बाइक के लेदर भी चेंज करने थे, तो ब्रेक शूज जिसको कहते हैं, तो इसलिए हमने टायर निकाला। टायर निकालने की कोई ज़रूरत नहीं है अगर आप इस काम को करना चाहते हैं। लेकिन हाँ, आपको टायर के जो नट्स हैं, जो मतलब मेन नट है और एक चैन सेट का नट है, वो ज़रूर लूज़ करना है। उसका रीज़न ये है क्योंकि नई एडजस्टमेंट के हिसाब से फिर आपको टायर आगे शिफ्ट करना पड़ेगा। तो
आपको फिर मतलब कहने का आपको टायर निकालने की कोई ज़रूरत नहीं है, पर आपको नट ज़रूर लूज़ करने हैं। थैंक यू। मैं दिखाता हूँ आपको चैन का लॉक होता है। ये देखिए चैन का लॉक, ये देखिए नहीं 10 की जगह ही नहीं है। ये लॉक कितने चल गया, लॉक कितने है? हाथ तो जो करता हूँ फिर टक होता है। हाँ ये मोटरसाइकिल का पता ये तो कितों बड़ा ही है। दो कुड़ियां करने की कोई दो कर दी है कटनियां पैनियां ना इको लॉक कटी नहीं सैट पैना। फिर मैं 2 कर दो, कोई गल नहीं, 2 इंच की मूवमेंट हो भी जाऊगी। तो ये साडे लागे चू चा नहीं करना ओए भाई वे ਤੁਹਾਡੇ ਹਾਲ ਨਿਗਾਹ ਚੱਲ ਜਾਣੀ। वो तो ग्राइंडर लाओ 2 मिनटा जी जी करके उन्हें पूरा कर देना। मुड़के भी होनी चाहिए ना लिफ्ट चाहिए। बस लॉक का जो मूव है वो बैक साइड की तरफ होना चाहिए, जिस तरफ को चेन चलनी है। ये देखो, ये आ गया अपना इंजन की साइड, चेन चलेगी इस तरफ को, तो मतलब लॉक का जो सिरा है वो दूसरी तरफ आएगा। ये ले हुन वे तो बस कर ग्लास से निकल जाएगा ये, निकल गया। टेढ़ा नहीं रखना पैना हो ना अब टेढ़ा ही है जिन्ना हो सके। मोरी ना खुली हो। तेल ਇਹਨੂੰ ਮਾਰਾਂ ਕਿਲੋ ਨਾ ਕੋਰਸ ਕਰਾਂ ਝੜਕੇ ਨਾ ਹੋਣਾ ਟਕੋਰਾ ਹੋਣਾ ਅੱਛਾ ਟਕੋਰਾ ਹੋਣਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਕੈਂਸਲ ਖਾਇਆ मैं कोई भी केला फड़ ला, कोई भी केला चले हो बड़ा कोई नहीं हाल परेशान कर लो। बस ये होगी चेन डिस्कनेक्ट। एक साइड से कपड़ा बांधो ताकि पास ही ना हो जाए, हाँ हाँ चेन ही ना पास हो जाए अगे, तो बंद नहीं थे कुछ नहीं होता। यार तू फिर मंडी जाता इसे काम बंद बढ़ जाना ही कहाँ आ जाओ मुड़ के उसे पानी जानी अगर हम इसको नहीं बांधेंगे तो काम, हाँ ये गियर में डाल दो तो भी नहीं कहीं जाएगी। और याद रखिएगा जी, एक तरफ से ये बांधनी बहुत ज़रूरी है। उसका रीज़न क्या है, उसमें क्या होगा, ये चैन घूम के इसके अंदर से आएगी
अंदर से आने क्या होगा, फिर दोबारा सेट सूट करना, खोलना खालना, ये सब बहुत टाइम लग जाएगा। तो काम को ना ज़्यादा बढ़ाना हो तो सिंपल सी बात है, आप यहाँ पे क्या कीजिए, कुछ कपड़ा या कुछ तार वार बांध दीजिए। तो अभी हम आपको दिखाते हैं क्या बांध सकते हैं। मुझे हमेशा सेट में ही निकलती है, एक पतली एक बड़ी निकालनी पड़ेगी, क्योंकि जो लॉक वाली पिन है वो इस तरह से होती है। फोकस नहीं हो पा रहा, फोकस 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 चला गया इसका। एक मिनट पहले ਆ ਕਰ ਇੱਕ ਆ ਨਿਕਲ ਇੰਨੀ ਛੋਟੀ ਹੋਣੀ ਹੈ हाँ हाँ कोई नहीं। ਕਰਦਾ ਇਹ ਤਾਂ ਤੈਨੂੰ ਘੁੱਟ ਕੇ ਫੜ ਕੇ ਰੱਖਣੀ ਮੈਂ ਸਾਈਨ ਮਾਰ ਫੜ ਕੇ किड्डी कटनी आप ਹਾਂ ਕਰਨੀ ਹੈ ਇੰਨੀ ये निकालें, एक एक ही सेट निकालेंगे नहीं पूरा। एक तो दो एक एक है हाँ ये इन्नी ये रंग इन्हें का बंद कर दिया निशानी के साथ फोन लगे जे हाँ एक मिनट की लगेगा छड्डन को हुंडी काटती है ना बस काटती ना जल्दी लोग ही फोन वाला रह गया आ चैन सेट वाड़ के वेख ला कल्ला बस ये तो बाद च पा देना ये कल्ला चैन सेट वाड़ के वेख ला, होना लैदर वेखो बस कोई नहीं आला पा भला एक कड्डी आ ला आप दो यार, नहीं कोई गल नहीं। आओ पा दे हेलो मतलब दो पहियां अपने पा को दे कोई चक्कर नहीं है। पा भला कड्डिया केड़ा पोल आ कड्डिया ਇਹੋ ਹੀ ਹੈ ਨਾ ਮੈਂ ਇਹੋ ਪਹਿਲਾ ਪਾਲਾ ਚਾਰ ਪਲਾ ਉਹ लोग चैन सेट ਅੱਛਾ ਉਦਾਂ ਫਟਕਾ ਦੇ ਹੱਥ ਫੜ ਲੈ ਨਾ ਲੱਗਣਾ ਅੰਦਰ ਨਾ ਲੱਗੇ ਨੂੰ ਉਸ ਕੱਪੜੇ ਨੂੰ ਫੜ ਲੈ ਖਿੱਚ ਕੇ ਵੇਖ ਲੈ ਨਾ ਕਿੱਥੇ ਤੇਰਾ ਆਉਂਦਾ ਯਾਰ ਆ ਵਿੱਚ ਉਹ ਪਾ चैन ਕੇ सेट ਰਾਜੀ ਨੂੰ। कुप्पा पा ना ਇੱਥੇ ਲੱਗ ਜਾਣਾ ਪਤਾ ਤੈਨੂੰ ਹੋਰ ਕਰ ਲਾਂਗੇ ਹੁਣ ਤੇ ਰੁੱਝਿਆ ਹੀ ਹੈ ਕੰਮ ਆਪਣਾ उसका चाबी ला के पाना आ भी पा नाल। ਇਹ और नट वेख ला फिट आउंदा ना, मेन नट दा चक्कर आ सारे ਨੂੰ ਕੋਈ इंपॉर्टेंट। ਹੋਰ ਕੱਢ ਦੀ ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ। नहीं ये ज्यादा छोटी ਆ नहीं। ये आ गया वा ਹਾਂ ਅੱਛਾ ਇਹ ਨਾਟ ਠੀਕ ਠੀਕ एक मिनट आ वा नट वो खिंची गई है चैन वो देखिए बड़ी है ਬਹੁਤ ਆ ਆ ਗਿਆ ਮੇਰਾ ਠੀਕ हाँ ठीक है हो गया। ਹੋ ਗਿਆ ਕਰਦਾ ਲੋਗ ਲਾਣਾ लोग नहीं लाना लोग जो इतना चाड़ी दा फिर लगदा लोग ਕਿਨੂੰ देखो हमने क्या किया है, इस चैन में से समझिए मेरी बात ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਜਾ ਜਾਣੇ ਨੂੰ ये दो चीजें निकाल दी है, ਮੈਨੂੰ दिखाता हूँ। ਔਖਾ ਹੈ ਨਾ ਕੰਮ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸਮਝੇ ਮੈਨੂੰ ਹੁਣ ਇਹ ਹੋ ਗਿਆ ਨਾ ਹਾਂ ਠੀਕ ये है देखिए लोग ला दो भाई हमने ये निकाला लाना है। मत ਤੇ ਲੋਗ ਲਾ नहीं ਦਿਓ ਹਾਂ वैसे जीरो में आ चाड़ूंगा तो लोग ਉਹ ਨਹੀਂ उससे ਲੋਗ क्या होगा, ये जो लॉक फाइनल पोजीशन पे आ गया था उससे वो पीछे हो जाएगा। मैं बताता हूँ किस तरह से होगा। ऐसे किया हमने और सीधा lock ਇੱਧਰ ਨੂੰ लगा ਹੀ ਨਾ दिया। ਹਾਂ ਹਾਂ ਜਦੋਂ ਤਾਂ ਨੂੰ ਜਾਵੇ ਨਾ ਤਾਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਜਿਹੜਾ ਇਦਾਂ ਗੋਲ ਵਾਲਾ ਪਾਸਾ ਲਿਓ ਦਾਦਾ हाँ तो क्लॉकवाइज घूमनी है अगले बंदे, यानी हो जाना। देखिए जिस तरफ को घूमनी है उस तरफ राउंड वाला पोर्शन आएगा, और जिधर कट है उधर दूसरा वाला ठीक, पोर्शन ठीक। आएगा। ਇਹ ਪੁੱਠਾ ਹੀ ਪੁੱਠੀ ਰੰਗ ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਦੂਜਾ ਦੂਜਾ ਰੰਗ ਵਾਲਾ ਜੰਦੇ ਦੇ ਚੱਲ ਗਿਆ ਕੰਮ। ਪਿੱਛੋਂ ਲੈ ਲਓ ਨਾ, ਪਿੱਛੋਂ ਚੱਲਣਾ, ਪਿੱਛੋਂ ਇੱਥੇ ਚੱਲਣਾ, ਇੱਥੇ ਇਹ ਵੱਡੇ ਸਰਾਲ ਤੋਂ ਹਾਂ ਕਿੱਥੇ ਪਲਾਸ ਛੱਡ ਸੱਟ ਮਾਰ ਦਈਦੀ ਆ ਚੜ ਜਾਂਦਾ ਚੱਲ
अच्छा जी अच्छा बस बस थोड़े बस सट मार के छोड़ दो। जड्डी बड़ी होए ना तो औखा चढ़दा। हो गया बस थोड़ा सा रह गया। हो गया लॉक लग गया। ठीक है ये हो गया, हमने चैन की लेंथ को रिड्यूस कर दिया। ठीक हो गया ओके। ऐसे नु तीजा डीजे ला सकते आधा स्टॉप अब हम चैन को ऐदा साफ घुमा भी के ना करेंगे, तो है ना आज डीजल के डीजे साथ सेव कर लेंगे। मुड़ के ना क्योंकि ज़्यादा इसमें ये जो आते ओपन हैं चेन नहीं रहती है इनमें क्या रहता है, जैसे हम तेल रखे स्प्लेंडर थोड़ा वगैरह में बना देखते हैं दो, उसमें क्या है मिट्टी में चेन जो है कवर के अंदर है, इसमें क्या है ज़्यादा लुब्रिकेंट वगैरह लगाने की जरूरत नहीं पड़ती क्योंकि इसमें डस्ट बहुत कम जाता है। ये जो ओपन रहती हैं चेनें इनमें क्या है डस्ट वगैरह बहुत जाता है, तो इसकी मेंटेनेंस करनी पड़ती है। तभी हम NS वगैरह बाइक देखोगे, पल्सर NS वगैरह जो आती है, सब जो भी बाइक्स आती हैं इनमें क्या थोड़ा मेंटेन करके रखना पड़ता है क्योंकि डस्ट वगैरह सारा उस पर जमा हो जाता है। ये देखिए बहुत बुरी तरह डस्ट जमा हुआ पड़ा है। अगर आप स्पीड बाइक चलाते हैं तो ये परफॉर्मेंस पे बहुत इफेक्ट डालता है, अगर आप स्लो भी चलाते हैं तो एवरेज पे इफेक्ट डालता है। मैं वो चल रहा सौखा ही काम होता ज़्यादा नहीं का। अब हम चैन क्लीन करने लगे हैं डीजल के साथ। ये डीजल हमने इसमें डाल लिया और वैसे लगी हुई भी हो जाएगा ये, पर उसमें थोड़ा सा बग्गी तो बढ़िया है ना। डुब्बी रहती ना खिंची जा थले थले पा दे तेल थोड़ा बहुत लेदर में जाने का पा दे रहता है तेल थले पा दे तेल ड्रम्स में। ऐसे क्लीन करना ज़्यादा बेटर है क्योंकि इसमें जो ब्रेक जो है वो ड्रम में चैन सेट में ही लगेंगे। इन पर पा दे तेल ना लगे क्या अपना वो ले मेरा माता थल जो दिल बिना साफ हो जाए। इधर आ जा थोड़ा इधर आ यार राम नाथ नाम में की एक दो वाली यार लगा रहे तो वहाँ डीजल होने में ने हो जा खाली हो जाता ये काम जे साबन ना भी पाए होना भी हो जाना। कल मैं चल गया आदमपुर, ये होनी चाहिए देखिए अब सब प्रोसीजर करने के बाद इसका पॉइंट यार ठीक है तो लास्ट पॉइंट पे था तो हम पुरानी चैन ही यूज चले चैन ला और तू लाना पहले हाँ तो सब कुछ वैसे ही हमने बंद कर देना है। अब आप अपने हिसाब से इसकी टैगिंग को सेट कर सकते हैं और याद रखिएगा सबसे पहले ऊपर वाला नट कसना है हमें, फिर उसके बाद ही हमें फाइनल लास्ट में कसना है ऊपर वाला नट जो ये नाल ते पानी खोले एक और ना सबसे पहले ये कसना है, उसके बाद ये वाला। तो नंबर 3 नंबर ये वाला लास्ट में कसना है नीचे वाला। वासलाई गाड़ी ता चक्कर नहीं वासलाई अंदर में हाँ चल गया देखी लिया करो चीज़ा तो आखते आते भाई आ ना खराब हो जाए, आ ना खराब हो जाए। फ्रेंड्स मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा, आप कभी भी अपनी बाइक की चैन को ग्रीस ना दें। ग्रीस सिर्फ और सिर्फ इंटरनल पार्ट्स के लिए होती है, जहाँ पे हम इंजन के अंदर बैरिंग लगता है या टायर की हब के अंदर बैरिंग लगता है, और बैरिंग लगने के बाद क्या होता है बैरिंग के ऊपर कवर लग जाते हैं ताकि उसके अंदर डस्ट ना जाए। तो हमेशा याद रखें ग्रीस सिर्फ वहाँ ही लगानी है जो अपना पार्ट हाइड हो जाएगा, याद रखना इस चीज़ को। मैन पावर शॉर्टेज की वजह से थोड़ी सी वीडियो में शायद दिक्कत आए क्योंकि कई बार मुझे भी साथ में लगना पड़ता है, तो माइंड मत कीजिएगा। प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल एंड लाइक एंड शेयर इफ़ यू लाइक माई वीडियोज़।